तो गैस ऐसा क्या हुआ कि हमारे पूरे गांव में बुलडोजर चलाया जा रहा है। हेलो गैस, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद मुख्तार। आज सुबह जैसे ही उठकर मैं अपने खेत पे आता हूँ तो गैस मौसम तो बहुत ही मेहरबान हो रहा है हमारे ऊपर, क्योंकि मौसम में बिल्कुल ही कोहरा नहीं है। और जिस तरह से कोहरा मौसम में रहता है गैस, हमें तो लग रहा था बिहार में भी बर्फ पड़ने वाली है। तो खेत से हम लोग जल्दी घर आ जाते हैं और मुंह हाथ धो करके अम्मी ने नाश्ता बनाया था तो हम लोग नाश्ता कर लेते हैं आराम से। और उसके बाद हम लोग कहीं घूमने के लिए जाते हैं। इतने में गैस हमारा दोस्त फोन करके हमको बोलता है कि गाँव में तो बुलडोजर वाला आया है। तो हम लोग बुलडोजर देखने के लिए आ जाते हैं। गैस पता नहीं ये सफाई क्यों कर रहा है, क्योंकि रोड के दोनों साइड जो है आदमी लोग ने बहुत ज्यादा कचरा फैलाया रखा है। अक्सर ये गाँव में होता रहता है। तो गैस आपके गाँव में बुलडोजर आया है नहीं कि कमेंट में बता दो।